जय हिंद सभी को। ये महिंद्रा की बोलेरो पावर प्लस है 3 सिलेंडर। एक्चुअली ये गाड़ी ओवर हीट हो गई है और इसमें कुछ साउंड आ गया है, वो वीडियो के थ्रू दिखाएंगे आपको। ये इंजन के अंदर साउंड आ गया है, तो हम लोग इसमें इंजन ओवरऑल करने वाले हैं। क्या प्रोसेस है वीडियो के थ्रू देखेंगे और प्रॉब्लम को क्लियर करते हैं।